सो हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल रोम विथ प्रधान को। यहाँ मोर फर्स्ट ब्लॉग तो भावुँ भल हम न भी हो पारे, तो धीरे धीरे करी इम्प्रूव करी। तो आज मैं बुलाक आसी कपिलास। तो देखिपे ये पाखे जंगल सबू। सेठू सेकेंड क्वेश्चन आप मन को यहाँ आसो जे समस्त वीडियो व्लॉगिंग स्टार्ट करती मंदिर भितर, मंदिर को जोटी भी हो भितर को पशिया पूर्व मु मझीर के स्टार्ट कली। हाँ, मझीर को स्टार्ट कली बिकज आमको परमिशन मिल नाला। मुझे वीडियो करिया स्टार्ट कली से मत परमिशन देलेनी, कहले जे फोन अलाउ ना, तो वीडियो बंद हो गला। टिके कथा से कलापर तो से परमिशन देदेले, किंतु मु ठाकुर जाके नहीं पारिनी, महादेव जाके नहीं पारिनी। तो यही भितर ही करिया पड़ो जी। आउ बाकी आपन को देखा जगह केमतिया। तो सेठी तो रहिले महादेव से जो देखते धड़ा येड़ा सेठी। आ बाकी उपरे आहुरी भी बाट अच्छी जीवाकू, से बाटे देकी आहुरी बाट अच्छी, बट सेटा बहुत उच्चा हो जाउची। एंड वर्षा सीजन भी तो डेंजर हो पाए, मना कर माने जीवाकू। तो ठीक अच्छे जीवानी मानिदबा, कहीं रिस्क नवा एठी। सॉरी हाँ, मझे टे वीडियो इरेगुलर हो गली कज आउ जड़े नना आसीगले तो बंद करा कहले, बंद करदे। तब भी टे कहीदेला से मानिगले। एटी तो रहिले शिव से धड़ा एथरे सी जोटा देखते ता भीतर रहिले पार्वती, माँ पार्वती रहिले, किंतु ता भीतर को भी अलाउड नहीं फोन। तो फोन नहीं कि जापरिनी, मु सीना दर्शन कर आसगले आपण मैंने देखिपारे। सो देखिया कुआडे कुआडे फोन ऑप्शन अलाउ अच्छे एंड कुआडे नाई। ये गोटा हूँ महादेव मंदिर। कौन कर बैड लक देखे होनी भितर। मंदिर एंट्रांस तो कैमेरा रे किसी कैप्चर हो पारनी, किंतु जगह बहुत ही सुंदर। माकड़ से कोल्ड ड्रिंक धरी हुई फांटा बोतल। जय बजरंग बली, बजरंग बली के नाम ले बजरंग बली से बजरंग बली जय। मे भी व्यू आसुन एतेटा, किंतु ट्राई कर इमेजिन कर जगह। सामने से जगह वर्षा हो जगह धुआं देखा माने वर्षा हो, बहुत जोर वर्षा हो जगह। बाकी तो पहाड़ पहाड़ भीतर ऊपर दे चलती बादल, सामने से पहाड़ रे ऊपर बादल दे चलती। फोन देखा न किए कौटी था ऐसे कौटी कही भल स्पॉट खोजली गोटा फोटोशूट पाई। फोटोशूट तो छाड़ा हेनी, तो बढ़िया सीनेरी देखा हेलानी। जगार सीनेरी किसी अलग बहुत डीप रे यहाँ एमती जना पड़नी, किंतु एक्चुअली बहुत डीप रे अच्छे। देख गोटे जिनस इंटरेस्टिंग जिनस देख, जाइंट स्क्विरल यहाँ प्राय देखा देख ऊपर गोटे तले गोटे
এটা ଶିମିଳିପାଳ ଜଙ୍ଗଲରେ ଯେବେ ମୁଁ ଦେଖିଥିଲି ଏଇଟା ଶିମିଳିପାଳ ଜଙ୍ଗଲରେ ଏଠି ଦେଖା ହୁଅନ୍ତିନି ଏମାନେ ବହୁତ ରେୟାର ଏଠି ପାଖକୁ ଗଲେ ପଳଉଛନ୍ତି ଟ୍ରାଏ କରିବା ଗୋଟେ ପାଖକୁ ଯିବାକୁ ହେଲା ଦିଟା ପେୟାର ଅଛନ୍ତି ଏମାନେ ଏଇଠି ଅଛନ୍ତି ବୋଲି ମୁଁ ବି ଜାଣିନଥିଲି ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରେ ଏବେ ବି ମିଷ୍ଟ୍ରିଜ୍ ଅଛି କେତେ जंगल रिसेंटली 5 कि 6 मंथ तले दिखाई देले रॉयल बेंगल टाइगर गोटे दिखाई देला लेपर्ड तो सेमती भी अच्छा ओ यार ये देख जायंट स्क्विरल जति विश्वास होनी देन गूगल भी कर पार यार देखीदेव पूरा नेचर्स ब्यूटी वो दीटा गोटे जगह गोटे गोटे रहा यहीटा आ गोटा यहीटा ठीक है तले आसुना तौक आसुना डिस्टर्ब हो गले डरीगले आसुना आई थिंक सी तौक आस पड़ेगा कड़े देखा हाँ सो जंगल में तो एमती बहुत सारा मिस्ट्री था गोटा मिस्ट्री देखिले आम एबे जायंट स्क्विरल प्राय कि जान थे जे कपिलास जंगल में जायंट स्क्विरल भी अच्छा सेमती आ गोटे जिन देखा जायंट सेंटीपेड ये कम से वीडियो रे जना पड़ न बट ये कम से कम 7 to 8 सेंटीमीटर्स हम ये 7 to 8 सेंटीमीटर्स बड़ा हम सो फाइनली आज ब्लॉग एटी बंद बाय बाय सेफ रुहतु खुशी रुहतु बाकी रहा लाइक कमेंट कथा मुझे कहबी से सब जानची भल है वीडियो बहुत कट होती बहुत सारा मोर कौटी किसी भूल भाल भी होता बहुत सारा सो धीरे धीरे भल हो बाय बाय।